क्या खर्राटे का अर्थ है लिवर का खराब होना? मेरे अनुसार बिल्कुल भी नहीं, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। किंतु पहले इस पूरे प्रोसेस को समझ लेना उचित होगा। खर्राटे का अर्थ है आपकी सांस का मार्ग, श्वास और प्रश्वास का मार्ग, अर्थात सांस अंदर लेने और सांस बाहर छोड़ने का मार्ग बाधित हो रहा है। स्पेशली जब आप लाइंग पोजीशन पे होते हैं, जब आप सो रहे होते हैं। जब आप सो रहे होते हैं तब आपकी बॉडी, आपका शरीर का संविधान आपकी सांस की मात्रा को बहुत उचित मात्रा में अपने पूरे शरीर में भेज रहा होता है। किंतु जब वो सो रहा होता है और खर्राटे आ रहे हैं तो इसका अर्थ है कि देह के अंदर जितनी उचित मात्रा में सांस जानी चाहिए, जितनी उचित मात्रा में ब्लड के अंदर, रक्त के अंदर, मस्तिष्क के अंदर ऑक्सीजन का लेवल मेंटेन होना चाहिए, वो मेंटेन नहीं होता। यदि वो मेंटेन नहीं होगा तो इसका अर्थ है कि ब्रेन, बॉडी, सिस्टम आपका रेस्ट मोड पर नहीं जा रहा है। ऑब्वियसली उसको उचित मात्रा में भोजन नहीं मिल रहा है, स्पेशली ऑक्सीजन का भोजन। क्यों? क्योंकि रात में आप भोजन नहीं देते, सॉलिड फॉर्म और लिक्विड फॉर्म का भोजन नहीं देते, आप ऑक्सीजन फॉर्म को मेंटेन करते हैं। ये बॉडी इटसेल्फ मेंटेन करती है, जो कि मेंटेन नहीं हो पा रहा है खर्राटे के द्वारा। खर्राटे के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन हम दूसरे विषय पर बात कर रहे हैं। तो जब ऑक्सीजन मेंटेन नहीं हो पाता पूरे ब्लड के अंदर जो उचित मात्रा में होना चाहिए, तो मस्तिष्क को, इस मस्तिष्क तंत्र को डीपर रिलैक्सेशन नहीं मिलता। ऑब्वियसली जब रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा तो लिवर भी, जो रक्त का शोधन या पाचन और निष्कासन में सबसे बड़ा रोल है, वो भी इफेक्टेड होगा। क्यों? क्योंकि वो डिटॉक्सिफिकेशन का प्रोसेस नहीं कर पाएगा रात में, स्पेशली नाइट टाइम। मेरे अनुसार या आयुर्वेदिक पद्धति में जब बॉडी, ब्रेन डीप स्लीप स्टेट में होता है, तभी लिवर, किडनी, ये जो दो मेजर डिटॉक्सिफिकेशन के अंग हैं, वो रात के अंदर करते हैं, स्लीप के समय। लेकिन यदि बॉडी फाइट कर रही है, ब्रेन फाइट कर रहा है ऑक्सीजन को लेने में, मेंटेन करने में, तो डिटॉक्सिफिकेशन क्या होगा? तो इसीलिए यदि मैं इस एंगल और इस लॉजिक पे बात करूं कि जितने भी खर्राटे लेने वाले लोग हैं, उनका लिवर, उनका डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस प्रॉपर नहीं होता। जब उनका डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस नहीं होगा तो नेचुरल रूप में धीरे धीरे लिवर फैट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, तो डेफिनेटली लिवर फैटी होता जाएगा। इसीलिए यदि आप नोट करें, जितने भी खर्राटे वाले लोग हैं, यदि उसमें 70-80% को चेक किया जाए तो आपको वो ग्रेड 1 फैटी लिवर मिल जाएंगे। ग्रेड 1 के फैटी लिवर के लोग खर्राटे वाले मिलेंगे। वो इसलिए क्यों? क्योंकि लिवर रेस्ट मोड पर नहीं जा पा रहा है। रक्त में ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं होने से लिवर को रेस्ट नहीं मिल पा रहा है, या लिवर के साथ साथ तो किसी भी ऑर्गन को नहीं मिल रहा है, लेकिन स्पेशली लिवर को, जो रक्त के साथ शोधन की प्रक्रिया में बहुत सहायक होता है, वो नहीं मिल पा रहा है। तो इस एंगल से यदि आप देखें तो खर्राटे से लिवर खराब होता है ये नहीं कह सकते, पर फैटी लिवर के होने के बहुत अधिक चांसेस होते हैं। मैं तो कहता हूँ 70-80% चांसेस हो जाते हैं। अब इसके समाधान की बात करते हैं। समाधान कैसे होगा? ज़्यादातर हमारा मेडिकल साइंस
मेथड क्या बताता है, एक मशीन लगा देता है, मशीन लगा दिया, अब आपकी सांस की प्रॉपर व्यवस्था हो गई, ब्रेन को, बॉडी को प्रॉपर सांस मिल रहा है। पर ये कोई प्रॉपर सल्यूशन नहीं है। जब एक्सट्रीम केसेस होते हैं तो डेफिनेटली इस साधन का उपयोग करना चाहिए, किंतु यदि 50-60% या 70% प्रॉब्लम है तो मेरे अनुसार मशीन को नहीं लगाना चाहिए। मेरे अनुसार जो ट्रैक मीन्स नाक से लेकर के गले तक की आपकी प्रॉब्लम है, तो आप उसी ट्रैक को प्राणायाम आसन के द्वारा उस मसल्स के एरिया को जो वीकर है उसको स्ट्रॉन्ग करिए। यदि उसको हम स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, उसको मजबूत कर लेते हैं वो मसल्स एरिया को, तो 100% खर्राटे पर कंट्रोल किया जा सकता है, महीनों में नहीं, कुछ दिनों में ही। और खर्राटे को बहुत इजी मत लेना, खर्राटा एक बहुत बड़ा रोग का संकेत है। इवन कि कॉन्स्टिपेशन से ज़्यादा बड़ा खतरा इस खर्राटे से होता है। क्यों? क्योंकि बीच में आपकी सांस रुकने लगती है और उसमें हार्ट अटैक, उसमें ब्रेन के डैमेज, उसमें पैरालिसिस के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसमें यहाँ तक कि आपके नर्वस सिस्टम के डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कॉन्स्टिपेशन तो कुछ वर्षों तक रहे तब उतनी डिजीज़ नहीं होगी जितना आपको खर्राटे में हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये 24/7 भोजन है आपकी ये सांस, और 24/7 भोजन में स्पेशली रात में जब आप सांस की कमी होती है, यदि आप वहाँ पर उसकी प्रॉपर आपूर्ति न करें तो बहुत बड़ा डैमेज हो सकता है। इसे शायद कोई डॉक्टर ही बताएगा, आप नहीं समझ पाएंगे। बाय द वे, मूड स्विंग्स, डिप्रेशन, ये सब भी, फियर, ये सब भी इसी के कारण आता है, ये भी एक रीज़न है। तो आप प्राणायाम के माध्यम से, आसन के माध्यम से, बंध के माध्यम से, बहुत सारी एक्सरसाइजेज हैं जिनके माध्यम से आप कर सकते हैं। चूँकि इंटरनल ऑर्गन, यहाँ नाक से लेकर के गले तक के इंटरनल ऑर्गन को किसी बाहर की मसल्स की एक्सरसाइज से स्ट्रांग नहीं किया जा सकता, इसीलिए यौगिक मेथड में प्राणायाम का इस्तेमाल किया जाता है। चूँकि प्राणायाम सांस में जो बाधा पहुँच रही है या सांस के रास्ते, या यूँ कहो कि सांस प्रॉपर लेने में जो सांस का रास्ता बाधा दे रहा है, ध्यान दो, सांस को प्रॉपर लेने और छोड़ने में जो सांस का रास्ता बाधा दे रहा है, उस सांस के रास्ते को यदि मजबूत कर दिया जाए तो वो बाधा नहीं देगा। तो वो प्राणायाम ही है, बंध है। प्राणायाम में उज्जाई प्राणायाम वन ऑफ द बेस्ट है। यदि आप हमारे वीडियोस को, हमारे प्रोग्राम में देखें तो उज्जाई प्राणायाम के डिफरेंट कैटेगरीज, डिफरेंट वेरिएशन हैं, जिससे हमारे गले और थ्रोट से की मसल्स को स्ट्रॉन्ग कर दिया जाता है। और जालंधर बंध है, जालंधर बंध से भी इसको स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश किया जाता है। कुछ आसन हैं, यदि आप इसे 10-10 मिनट के लिए करेंगे तो 100% इसका पॉजिटिव इफ़ेक्ट मिलेगा और आपको किसी मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ साथ इससे लिवर पर, इससे पाचन और निष्कासन पर जो भी दुष्प्रभाव है 100% ख़त्म हो जाएगा। ये मैंने अपने स्टूडेंट्स पर इसके प्रयोग किए हैं, एक नहीं हज़ारों पर। इसलिए इसको बहुत सावधानी से लें, इसको बहुत सीरियसली लें, बहुत इजी ना लें।